किसी ज़माने में एक राजा हुआ करता था जिसके पास ख़ास किस्म का दरख्त था। दरख्त इसलिए ख़ास था क्योंकि इस पर सोने के सेब लगे थे। हर रोज़ माली इन सेब को गिनता था और राजा के हवाले करता। एक दिन माली जब सेब तोड़ कर लाया तो एक सेब कम निकला। राजा ने जब सेब कम होने की बात सुनी तो उसको बहुत गुस्सा आया और कहा, हमारे सामने चोर को पकड़ कर लाओ, हम उसे सज़ा देंगे। उस रात माली ने अपने बड़े बेटे को दरख्त की रखवाली के लिए खड़ा किया, लेकिन बीच रात में ही बड़ा बेटे को नींद आ गई और वो सो गया। और दूसरे दिन सुबह फिर से सेब कम निकला। माफ़ करना राजा, आज मैं अपने दूसरे बेटे को रखवाली के लिए खड़ा करूँगा। रात आधी ही गुजरी थी और माली का दूसरा बेटा भी सो गया और अगली सुबह फिर से एक सेब कम निकला। तीसरे और सबसे छोटे बेटे को दरख्त की पहरेदारी के लिए खड़ा किया गया। तीसरा बेटा जिम्मेदारी से पहरा दे रहा था कि अचानक हवा में आहट महसूस हुई। लड़के ने फौरन अपना तीर निकाला कि चोर को वो मार दे, पर देखा तो एक सोने का परिंदा दरख्त के सिम आ रहा था और फिर अपनी चोंच से सेब को तोड़ रहा था। माली के बेटे ने फौरन तीर चलाया। तीर से परिंदे को तो कोई नुकसान न हुआ, सिर्फ एक सोने का पर टूटकर नीचे गिरा और परिंदा उड़ गया। सोने का पर सुबह राजा के सामने पेश किया गया और रात का सारा माजरा कह सुनाया और तमाम दरबारियों को दरबार में बुलाया गया। तमाम दरबारियों की एक ही राय थी कि ये निहायत कीमती पर है। सब ने एक ही बात कही कि ये तो राजा की तमाम शाही खजानों से भी कीमती है। राजा को लालच आया और कहा, एक पर से मेरा क्या होगा, मुझे पूरे का पूरा परिंदा लाकर दो। ऐसा बहादुर कौन है जो मुझे पूरा परिंदा लाकर देगा। माली का बड़ा बेटा आगे बढ़ा और परिंदा लाने का वादा किया। फिर वो चल पड़ा सोने के परिंदे की तलाश में। जब वो जंगल में पहुंचा तो रास्ते में उसे एक लोमड़ी का सामना हुआ।